وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. سامعین گرامی, سورہ نحل کی آیات ہم پڑھ رہے ہیں. گزشتہ جمعے کی ملاقات میں اللہ رب العزت کی یہ تعلیم ہم نے پڑھی تھی, جس میں اللہ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا, آسمانوں اور زمین کی تخلیق بیان کی کہ وہ حق کے ساتھ بنائی گئی ہے, اور آسمان اور زمین پر غور و فکر کرنے کے بعد تمہیں یہ یقین کر لینا چاہیے کہ اللہ کی اس تخلیق کاری میں کوئی دوسری مخلوق شریک نہیں ہے, وہ اپنے کام میں خود مختار ہے اور ہر کام اپنے انداز سے خود کرتا ہے. پھر آسمان اور زمین کی تخلیق کے ساتھ انسان کی تخلیق کا ذکر ہوا تھا, کہ جس میں کہا کہ انسان اپنی تخلیق پر غور کر لے کہ وہ محض ایک پانی کی بوند سے بنایا گیا, اور پھر وہ زمین پر اترانے لگتا ہے, غلط بات پر اڑنے لگتا ہے, اور غلط موقع کے حوالے سے دوسرے لوگوں سے جھگڑنے میں پیچھے نہیں رہتا, بہت ہی جھگڑالو بن جاتا ہے. تعلیم یہ دی گئی کہ انسان اپنی اصل پر, اپنی بنیاد پر, اللہ تعالیٰ کی اس تخلیق کاری پر غور کرے تاکہ اسے اپنی حقیقت کا اندازہ ہو سکے. پھر مختلف نعمتوں کا ذکر اس انداز میں ہو رہا ہے کہ وہ ذات کی جس نے تمہارے لیے چوپائے بنائے ہیں, جانور بنائے ہیں, جن جانوروں کی کھال سے تم اپنے لیے لباس بناتے ہو, سردی کو دور کرتے ہو, ان سے نفع حاصل کرتے ہو, ان کے گوشت سے, ان کی کھال سے, ان کے بالوں سے, ان کی ہڈیوں سے, اور اسی میں سے تم استعمال بھی کرتے ہو اپنے رزق کے لیے, اپنی خوراک کے لیے اس میں سے تم کھاتے بھی ہو. ان جانوروں کی پیدائش میں جہاں تمہارے لیے منفعت ہے, فائدہ ہے, وہاں یہ زیب و زینت کا باعث بھی ہیں. جب تم صبح کے وقت اور شام کے وقت اپنے جانوروں کو بھیجتے ہو اور واپس لے کے آتے ہو تو یہ خوبصورت منظر بھی دکھائی دیتا ہے. اسی ایک آیت پر غور کیا جائے تو اس میں وہ لوگ کہ جن کے ہاں جانوروں کے گلے ہیں اور بہت بڑے ریوڑ ہیں, جو ایک زمانے میں دولت کی بنیاد ہوا کرتی تھی, مال و متاع کا ذریعہ ہوا کرتا تھا, کسی آدمی کے امیر ہونے کی دلیل ہوا کرتی تھی کہ اس کے پاس کتنے جانور, کتنے گھوڑے اور کتنے گائے بھینسے بکریاں ہیں, اس کی طرف بھی اشارہ ہے, اور موجودہ زمانے میں بھی اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ دنیا میں اب بھی اگر آپ اغنیا اور بہت بڑے بڑے امیر لوگوں کا جائزہ لیں تو جہاں بڑی گاڑیوں سے, بڑی کوٹھیوں سے ان کا حساب کتاب لگایا جاتا ہے, وہیں پر ان امراء نے پالتو جانور بھی اپنے ہاں رکھے ہوئے ہیں, اور بہت بڑی بڑی شخصیات کا تعارف اس وجہ سے ہوتا ہے کہ فلاں پر فلاں کے پاس اعلیٰ قسم کے گھوڑے ہیں, فلاں کے پاس اعلیٰ قسم کے جانور ہیں, اور مختلف اعلیٰ قسم کے جانوروں کی بنیاد پر وہ ایک دوسرے پر فخر کرتے ہیں, اور شاید یہ سلسلہ قیامت تک ہوتا رہے گا. اگر ہم ان پالتو جانوروں پر نہ بھی نظر دوڑائیں تب بھی اللہ تعالیٰ کی اس کائنات میں, اس کے پھیلے ہوئے مخلوقات میں پرندوں کا آنا جانا, جانوروں کا آنا جانا, جنگلوں میں ان کا پھرنا, یہ بھی زیب و زینت کا باعث ہے. پھر اگلی آیت میں ایک بہت خوبصورت بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ یہ جانور جو اپنی طاقت کے اعتبار سے
तुमसे कई गुना ज़्यादा ताकत रखते हैं, जसामत के अतबार से तुमसे कई ज़्यादा बड़ी जसामत के मालिक हैं। और अगर कोई इसमें से पागल हो जाए और दीवानगी के आलम में आ जाए तो पूरा शहर उसको काबू करने में नाकाम हो जाए, सिवाय इसके कि उसको कत्ल कर दिया जाए, उसको काबू में नहीं लाया जा सकता। ये अल्लाह ताला ही की करम नवाजी है कि उसने इतने कवी हैकल जानवरों को तुम्हारा मुती बना दिया है। और इसका मंज़र मैंने तो ज़िंदगी में बहुत साल तक ये देखा है, आप में से बहुत से लोगों ने देखा होगा। सिंध में, सिंध के सहराव में छोटे से बच्चे को, 5-6 साल उसकी उम्र है, 9-10 साल, और उसने ऊँटों की पूरी कतार अपने पीछे लगा रखी है। अगले ऊँट पर बैठा हुआ है वो, और उस ऊँट के दुम के साथ दूसरा ऊँट, और उसके साथ तीसरा ऊँट, और उसके साथ चौथा ऊँट, 100-100 ऊँटों की कतार एक छोटे से बच्चे के इशारे पर चल रही है। और ये मंज़र उस वक्त तो महज दिलचस्पी के हवाले से देखा करते थे, लेकिन कुरान मजीद की इस आयत को पढ़ने के बाद हमें अंदाज़ा होता है कि ये अल्लाह ताला की ख़ास कुदरत की तरफ इशारा है कि आखिर उस बच्चे में ऐसी कौन सी ताकत है। न ज़हनी तौर पर वो इतना ज़हीन और ताकतवर आदमी है, बच्चा है, न जिस्मानी तौर पर उसके अंदर यह कुव्वत है कि इतने कवी हैकल मज़बूत ऊँटों की कतार अपने पीछे लगा रखे। ये दरहकीकत वही के ज़रिए से, इल्हाम के ज़रिए से अल्लाह ताला ने ऊँटों को ये हुक्म दे रखा है कि ये मेरा खलीफा है, ज़मीन पर इसकी बड़ी अहमियत है, और तुमने इसके काम करने हैं, इसके इशारों पर अपनी तमाम सलाहियतों को इसके सुपुर्द कर देना है। ये जहाँ बैठने के लिए कहें बैठ जाओ, जहाँ चलने के लिए कहें चलो, जो बोझ उठाने के लिए कहें वो बोझ उठा लो। तो हर किस्म के जानवरों में हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये हिकमत, करम नवाजी और इंसानों पर एहसानात दिखाई देते हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह बयान किया, वतहमिलु असकालकुम इला बलदिन लम तकूनू बालिगीही, कि यही जानवर तुम्हारे बोझ उठाते हैं, घरों के घर, शहरों के शहर उठा के एक इलाके से दूसरे इलाके में ले जाते हैं, जहाँ तुम बमुश्किल अपने इन साजो सामान को पहुँचा सकते थे। यकीनन तुम्हारा रब तुम पर बहुत ही मेहरबान है, बहुत ही शफीक है, कि तुम्हारे लिए सवारी का बंदोबस्त भी कर दिया, जीनत का बंदोबस्त भी कर दिया, और तुम्हारे बोझ उठाने का बाकायदा एक सिलसिला भी कायम कर दिया। और फिर खसूसी तौर पर कुछ जानवरों का ज़िक्र किया जो इंसान रोज़ अव्वल से अपनी सवारी के लिए इस्तेमाल कर रहा है, वल खैला वल बिगाला वल हमीरा, घोड़े, खच्चर, गधे, ये तुम अपने सवारी के लिए इस्तेमाल करते हो, लितरकबूहा, और अपनी जीनत के लिए इस्तेमाल करते हो, वजीनतन। इस आयत के पहले टुकड़े में रोज़े अव्वल से लेकर अब तक और क़यामत तक जो लोग इन जानवरों को इस्तेमाल कर रहे हैं सवारी के तौर पर, बोझ के तौर पर, और उनका ज़िक्र है। और अगले हिस्से में एक बहुत ही खूबसूरत इशारा किया गया है, और वो यह है कि वह यखलुकु मा ला तअलमून, तुम्हारी सवारी के लिए, तुम्हारे बोझ उठाने के लिए, और तुम्हारी जीनत के लिए वो ऐसी ऐसी चीज़ें तख्लीक करवाएगा तुमसे कि जो तुम अभी नहीं जानते। जब ये आयात नाजिल हुई थी यकीनन उस वक्त पहिया भी उस तरीके से ईजाद नहीं हुआ था जिसका हम जिक्र मौजूदा ज़माने में करते हैं। गाड़ी पर सवार होना या हवाई जहाज़ का होना या रॉकेट्स का होना, इसका तो वहमो गुमान में भी, किसी ख्याल व गुमान में भी ये बात मौजूद नहीं थी कि कभी ऐसा भी हो सकता है। इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ घोड़े, खच्चर और गधे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वहाँ माजी का सेंटेंस इस्तेमाल किया, माजी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि तुम्हारे लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मुसख़्खर कर दिया है, ये तुम्हारे लिए मुती हो चुके हैं। और जहाँ अगले वक्तों की बात की जा रही है उसमें पास का नहीं बल्कि फ्यूचर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि आइंदा वक्तों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे लिए सवारी के अतबार से, बोझ उठाने के अतबार से ऐसा बंदोबस्त करने वाला है कि जो तुम्हारे वहमो गुमान में भी नहीं है। और उसकी तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह इशारा फरमाया। इसी वजह से कहा जाता है कि ये किताब कुरान हकीम ये पुराने ज़माने की किताब नहीं है, ये हर ज़माने की किताब है, ये कदीम तरीन किताब है और जदीद तरीन किताब है। ये किताब कभी किसी मौके पर पुरानी नहीं होगी, आने वाली तमाम तर साइंसी तरक्कियों की तरफ और टेक्नोलॉजी में तरक्कियों की तरफ इसमें इशारात मिलते हैं, और उसी की तरफ यहाँ ज़िक्र किया गया है कि वयखलुकु मा ला तअलमून,